तो रेलवे ग्रुप डी की जो है वैकेंसी निकला, आपको पता है 2 मिनट में 100 मीटर के अगर आप बोरी को उठा देख सकते हो। बोरी को लेने का तरीका क्या है पता नहीं होता, इस तरह से उठा के देख सकते हो। बोरी को जितना अंदर लेके जाओगे इतना आपको बेनिफिट मिलेगा। आपको रनिंग करने का तरीका क्या है, आपको जितना हो सके थोड़ा झुक के आपको रनिंग करनी है। आप देख सकते हो इस तरह से आपको रनिंग करनी है। तो देख सकते हो इस तरह से अगर आपने रनिंग कर ली तो आपको बेनिफिट होगा। चलो पकड़े, चलो गाड़ी पे ले, देख सकते हो बढ़िया से पकड़ना। हाँ कंधे के ऊपर, हाँ ठीक है। चलो उधर पहुंचो।